लो फ्रेंड्स, देखो मैं जा रहा था इस पेड़ के नीचे से और देखो इस पेड़ के नीचे मुझे क्या मिला। तो चलो इसके करीब जगह देखता हूँ। अरे ये देखो, एक कितना बड़ा वाला एक जेसीबी कार है। वाओ, जल्दी जल्दी मैं इसको कलेक्ट कर लेता हूँ और इधर ही रख देता हूँ। और एक है, ये देखो, वाओ, ये तो उल्टा लटका है। ये कौन सी कार है? तो चलो मैं इसको ठीक करके देखता हूँ। और ये देखो, अरे एक रेड कलर का कार है, ट्रैक्टर कार। तो चलो हम इसको भी इधर रख देता है और पेड़ के ऊपर के तरफ देखेंगे कि मुझे कुछ और। अरे ये देखो, बोलते बोलते देखो इधर एक बॉक्स के अंदर क्या है। तो चलो हम इस बॉक्स को भी कलेक्ट कर लेता है। और ये देखो, हम इस बॉक्स को भी कलेक्ट कर लिया और इधर नीचे रख दिया। बाद में खोल के देखेंगे इसके अंदर क्या है, लेकिन अभी मैं ऊपर देखूंगा क्या है। तो वो देखो, वाओ, कितना अंदर छुपा है एक कार। तो चलो उसके करीब जाके देखता हूँ। हाँ सच में यार, कितना बड़ा कार है। तो चलो हम इसको भी खींच के लेके आता है। और ये देखो, हम इसको भी, अरे आ नहीं रहा है, देखो अटक गया है। जोर से खींचेंगे और ये देखो, इसको मैं फाइनली खींच के लेके आया और इधर रख दिया। बाद में देखेंगे इन सभी को कौन सी कार है। तो फिर चलो ढूंढते हैं क्या मिलता है, मुझे देखते हैं। और ठीक है, ठीक है, तो चलो वो देखो ऊपर एक व्हाइट कलर का कार। तो चलो उसके पास हम जाएंगे अभी। और ये देखो, हम इसके पास पहुंच गए और इसको भी पकड़ लिया। बहुत आसानी से लेके आया इसको और हम इसको भी रख देंगे। और फिर हम इधर एक देखे थे और ये देखो, ये ऑरेंज कलर का एक कार है। ठीक है, देखो कितना बढ़िया लग रहा है। वाओ, तो चलो हम इसको भी निकाल लेंगे। और ये देखो, हम इसको भी निकाल लिया और इसको लेके इधर रख दिया। फ्रेंड्स देखो, मुझे आज कितना खिलौना मिला है। ये देखो, ये एक बड़ा वाला क्रेन गाड़ी है। कितना बड़ा क्रेन गाड़ी देखो, ये हम इधर रखेंगे। और ये दूसरा वाला देखो, ये दूसरा वाला एक व्हाइट कलर का एम्बुलेंस है। तो हम दूसरा वाला इधर रखेंगे। और ये तीसरा वाला देखो, एक बड़ा वाला डंपर है ऑरेंज कलर का। कितना बढ़िया डंपर है देखो फ्रेंड्स, हम ये इधर रखेंगे। और अब ये बॉक्स ओपन करेंगे कि ये बॉक्स के अंदर क्या है। तो चलो जल्दी जल्दी ओपन कर लेता है। और ये देखो, हम निकाल लिया इसको। अरे ये देखो, कितना बढ़िया एक छोटा वाला डंपर है, एक प्रीमियम डंपर है। तो चलो हम इसको भी इधर रख देता है। फिर चलो हम इसको पकड़ लेता है। और इसको तो हम दिखाई दिया था, एक रेड कलर का ट्रैक्टर है। सबसे बढ़िया लग रहा है इस ट्रैक्टर को देखो। तो चलो हम इसको भी इधर रख देंगे। और लास्ट वाला देखो, ये तो हम पहले ही दिखाया था, एक बड़ा वाला जेसीबी। मेरा पूरा खिलौना आप लोगों को दिखा दिया। मुझे क्या क्या खिलौना मिला है, तो कितना मिला है चलो देखते हैं। 1 2 3 4 5 और ये 6। मुझे 6 खिलौना मिला है फ्रेंड्स। वीडियो अच्छे लगे तो लाइक और सब्सक्राइब कर देना।